रेगिस्तान के एक बंजर जमीन पर सीताफल का बीज आ गिरा। बीज सूखने ही वाला था, तभी एक काले घोड़े ने आकर उस पर पानी डाला। फिर कुछ समय बाद बीज अंकुरित बाहर आ निकला और एक बड़ा मोटा पेड़ बन गया। उनमें बहुत सारे सीताफल भी लगाए। फिर एक दिन बंदर सीताफलों को मजे से खा रहे थे, तभी काला घोड़ा रोज पेड़ की छाया के नीचे बैठकर आराम करता। और फिर एक दिन बहुत तेज हवा तूफान चला और पेड़ पर बिजली गिर गई, जिससे पेड़ टूट गया और नष्ट हो गया। फिर घोड़े ने आकर देखा कि पेड़ टूट गया है तो वह बहुत जोर जोर से रोने लगा। फिर किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।